लेट मी टेल यू समथिंग, 3D प्रिंटेड हाउसेस आर द फ्यूचर। आप में से बहुत सारे लोगों ने ये नहीं सुना होगा कि 3D प्रिंटर से आप आजकल घर भी बना सकते हैं। 2020 में पहली बार भारत में ऐसे घर को बनाया गया था और ये घर को बनाया गया था 3 IIT मद्रास के ग्रेजुएट्स के द्वारा। लड़कों ने सोचा कि 3D प्रिंटर से घर बनाना शुरू कर देना चाहिए, इससे टाइम भी बचेगा और वेस्टेज भी बचेगी। जो स्क्रीन पे आप घर देख रहे हैं, इस घर को इन IIT मद्रास के स्टूडेंट्स ने 21 दिनों में बनाया था। इसे IIT मद्रास के अंदर ही बनाया गया है और आज के दिन आप भी ऐसे 3D प्रिंटेड घरों में रह सकते हैं। क्या आप भी 3D प्रिंटेड घर में रहना चाहेंगे? लेट अस नो इन द कमेंट सेक्शन बिलो एंड फॉर मोर सच वीडियोस सब्सक्राइब टू iFirst।